हेलो गाइस, नमस्ते। आप सब है मेरे चैनल माय लाइफ माय स्टाइल में आप सभी का स्वागत है। मैं पहला प्रोडक्ट बताने जा रही हूँ। कफनील हमारा पहला प्रोडक्ट है जो गीली खांसी, सूखी खांसी, हर तरह के खांसी को दूर करता है। ये इसमें अनेकों प्रकार के जड़ी बूटी मिले हुए हैं, जैसे कि तुलसी, वासिका, कंठकारी, पिंपली आदि अनेकों प्रकार की जड़ी बूटी मिला हुआ है। ये किसी को भी दे सकते, बड़े बूढ़े बच्चे किसी को भी दे सकते। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर हम बाहर की दवा लेते हैं तो उसमें अल्कोहल मिला हुआ था, हमारे प्रोडक्ट में अल्कोहल नहीं मिला हुआ है। इसको लेने से, बाहर की दवा को लेने से हमें नींद आती है, इसको लेने से कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं पड़ता है। किसी को ज़रूरत हो तो ले सकते हैं। इसको सुबह शाम लेना है और 15 कफनील लेने के बाद 15 मिनट तक कुछ भी खाना पीना नहीं है। ये आयुष द्वारा सर्टिफिकेट मिला हुआ है। ये गवर्नमेंट की तरफ से प्रमाणित किया गया है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर किसी को चाहिए तो कमेंट कीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।